इधर इनो कहाँ मिलेगा? इनो पेट खराब हो गया थोड़ा। एक्सक्यूज मी मैम, इधर वॉशरूम किधर है? एक्चुअली भैया बोल नहीं पाते ना, कस के वॉशरूम लगा है। अरे बात रे कहाँ, चलिए ना, बोल तो रहे हैं, चलिए। पकड़ा है एक नंबर। व्यर्थ नहीं जाएंगे, बाप का संघर्ष दशरथ के पुत्र हम राम कहलाएंगे। युद्ध में मर योद्धा बन जाएंगे, वीर गति प्राप्त अमर हो जाएंगे।